अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, विंटर सीज़न जो है वो चल रहा है और आजकल तो बहुत ज़्यादा सर्दी जो है हो रही है, धुंध बहुत ज़्यादा हो रही है। बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को कफ़ का और जो है वो स्नीजिंग का, इसके अलावा फ्लू का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आम चल रहा है। सीने को ठंड लग जाती है, बहुत से लोगों को निमोनिया वगैरह की शिकायत जो है वो होने लगती है। तो आज की जो हमारी रेमेडी है, एक बहुत ही आप कह सकते हैं कि मुजर्रबुल मुजर्रब रेमेडी है और अरसों से इस्तेमाल होती आई है। मैंने इससे पहले भी बहुत से वीडियो क्लिप्स के अंदर आप लोगों को बताया कि छोटे बच्चों को सर्दी से कैसे बचाया जा सकता है। उसमें बहुत सी चीज़ें खाने पीने की, बहुत सी हर्बल टीज़, कहवा जात का इस्तेमाल मैं अपनी पहले वीडियो क्लिप्स के अंदर आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। ठीक है जी, तो आज की जो उनसी ये अच्छा जी, इसके लिए आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों को इतनी सी ये अजवाइन चाहिए होगी। 2 से 3 जो हैं वो आप लोगों ने ये पीसेस ले लेने हैं लहसुन के, इसको छील लेना है। इसके अलावा 4 से 5 अदद जो है वो आपने लौंग लेनी है, लेकिन लौंग जो है वो सर के साथ होने चाहिए, टोपी वाले लौंग। ठीक है जी, ये देखिए। इसके अलावा दालचीनी के आपने इतनी सी मकदार के अंदर दालचीनी ले लेनी है और काली मिर्चें आप लोगों ने 7 अदद ले लें तो बहुत अच्छा है, ताकदार में इसको ले लीजिए। अब आप लोगों ने करना क्या है, इन तमाम तर चीज़ों को एक वाइट सा कपड़ा ले लेना है, इसके अंदर आप लोगों ने इसको रखना है। ठीक है जी, ये जो इसके अंदर देखिए, इससे क्या, इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं। आप लोगों के बच्चे जो हैं वो सर्दी लगने से महफूज रहेंगे, उनको छींकें नहीं आएंगी, उनको फ्लू नहीं होगा, ज़ुकाम नहीं होगा, फीवर नहीं होगा। इसके अलावा सर्दी से बचे रहेंगे। ठीक है जी, तो बच्चों का जिस्म जो है वो गर्म रहेगा, बॉडी गर्म रहेगी, सर्दी से बचे रहेंगे, तो इंशाल्लाह पूरा विंटर सीज़न बहुत अच्छे तरीके से जो है वो इन लोगों का गुजर जाएगा। ठीक हो गया जी, तो आप लोगों ने इस तरीके पर इन सारी चीज़ों को ले लेना है। इसको हमने क्या करना है, इसकी हमने एक पोटली सी बांधनी है। ठीक है, पोटली सी बांध के हमने इस तरह से आपने सारी चीज़ें ले ली। इसको ऐसे एक प्यारे से वाइट कपड़े के अंदर आप लोगों ने ये देखिए ऐसे इसकी छोटी सी पोटली बांध लीजिए ऐसे। ठीक है, इसको आप लोग इस तरह से कोई वाइट डोरी ले लें, धागा ले लें, कोई भी मज़बूत सी चीज़ लेकर इसकी ऐसे पोटली सी बांध लीजिए। अच्छा जी, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इसको हमने भी करना क्या है, ये क्या चीज़ बना दिया आपने। तो मैं आप लोगों को बताती हूँ। आप लोगों ने जल्दी में तो आप लोगों ने बिल्कुल नहीं पढ़ना। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसी ही मज़ेदार किस्म की नई से नई रेमेडीज़ आप लोगों को जो है वो मिलती रहें। ठीक है जी, इसको आप लोगों ने करना क्या है, छोटे बच्चे हैं, 2-3 साल के बच्चे हैं। देखिए, बहुत से जो उनसे ऐसे बच्चे होते हैं ना, कुछ मंथ्स के होते हैं, उनको हम लोग खाने के लिए बहुत कम चीज़ें इस्तेमाल करवा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शहद दे सकते हैं, तो कहवे की 1 आध स्पून दे सकते हैं। तो ऐसे बच्चों के लिए तो बहुत ज़रूरी है कि उनको एंटीबायोटिक से बचाया जाए। तो आप समझ लीजिए ये आपका एंटीबायोटिक रेडी हो गया। ठीक है, आपने इसको बच्चे के जिस्म के साथ कहीं पर भी, उसके पेट पर, इसको यहाँ से आप लोग कट कर लीजिए। ठीक है, तो आपने क्या करना है कि इसको बच्चे के जिस्म के साथ आप लोगों ने उसके सीने के साथ बांध लीजिए। कोई भी ऐसा उसके जो स्वेटर पहना होता है उसके साथ में आप इसको अटैच कर दीजिए, बच्चे के सीने के साथ लगा रहे। ठीक है जी, तो उन बच्चों के आप ये कर सकते हैं, सॉक्स वगैरह में रख सकते हैं जो बहुत छोटे बच्चे हैं, और थोड़े से बड़े बच्चे जो थोड़े से ज़िद्दी टाइप की भी होती हैं, अपनी माँ की बातें नहीं मानते हैं, इरिटेट हो रहे होते हैं, तो आप ये कर सकते हैं। उनकी कोई भी ऐसे कपड़े होते हैं जिस तरह स्वेटर्स हैं, पॉकेट्स वाले होते हैं, उनके पॉकेट्स के अंदर उसको आराम से डाल सकते हैं और उनकी बॉडी के साथ इसको आप लोग लगा सकते हैं। ठीक है, इससे आपका बच्चा जो है वो जितने भी मौसमी उनको इस वक्त प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, सर्दी के, ठंड के, नमूनिया के, कफ़ के, तो इंशाल्लाह आपका बच्चा इन तमाम तर अमराज से महफूज रहेगा। मज़ीद अच्छी से अच्छी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए। दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।